हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल मावा वाइडी। इस ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं अपने चैनल की टैगलाइन से। ज़मीन से लगाएंगे उड़ान आसमान, दूध को बना देंगे मिट्टी, जो तूफान की आग से जला दो। इसको किसने ऐसी राय दी? बंदे को बोल दे मावा वाइडी। तो गाइस आज कुछ स्पेशल आया है तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। गाइस मेरी हालत कुछ ठीक नहीं है तो मैं अपना फेस नहीं दिखा रहा, तो देरी ना करते जल्दी से दिखाते हैं। गाइस बहुत टाइम बाद आज को ऑर्डर किया था मैंने 7 जुलाई को, आज 17 जुलाई, तो मान के चलिए अप्रॉक्स 10 दिन लग गए हैं। ये है मेरा सरप्राइज। सब्सक्राइब होने लगा था गाइस, ये इतना बड़ा है अमेज़ॉन से। वो बोल रहे हैं इसको हैंडल विद केयर, इस डब्बे पे लिखा होता है, ये देख लीजिए। और ये हाल देख लीजिए गाइस, क्या टट्टू इसको हैंडल के विद केयर करते हैं। हद हो गई गाइस, तो देरी ना करते हुए गाइस अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। स्केव तो गाइस ये है हमारा औजार, इसको काटते हैं। अभी ब्रांड नहीं हुआ, कोई भी चीज़ खुली नहीं है। अगर कोई डिफेक्शन हुई तो वापस कर देंगे गाइस। इसका अमाउंट यहाँ पे लिखा है, ये लिखा 12,000। आपको रीड नहीं होगा, प्रोडक्ट निकलेगा आपको पता चल जाएगा। सॉरी ये इधर को लग गया गाइस। ये देखिए गाइस, कुछ रेड दिखाई दिया, कुछ गड़बड़ दिखाई दे रही है मेरी इसमें। तो ठीक है, इसकी पैकिंग ही बढ़िया है। मुझे लगा धोखा हो गया, क्योंकि मैंने जो कलर मंगवाया ना ये वाला नहीं है। ओह वाओ गाइस, लुक एट दिस ब्यूटी, लुक एट दिस ब्यूटी गाइस। मैं ना गाइस बीच में इंटरप्शन बहुत आ रही है, इनको ना कैमरा पकड़ा दो तो 100 चीज़ें डिलीट करनी पड़ जाती बीच में। तो गाइस look at this beauty, since 2005 DSJ। निकालते हैं गाइस इसको बाहर। क्या बात है गाइस, बैग देखिए, गाइस बैग देख लीजिए, इसको निकालते हैं। क्या शानदार बैग है गाइस, दोनों तरफ से सेम है। इसकी ओपनिंग करते हैं गाइस। मैं तो देख लूं। ओह गाइस, जस्ट वाह, क्या बात है गाइस, चेक कीजिए गाइस। DSG, और ये रहा हमारा वो प्रोडक्ट जिसके लिए हमने बहुत सा वेट किया गाइस। अल्टीमेट लेवल 2 है ये गाइस। बाइकर हो तो प्रोफेशनली राइड कीजिए गाइस। ये देख लीजिए, वाह गाइस, सुपर गाइस, वाओ, जस्ट वाओ, प्रीमियम गाइस, सो मच प्रीमियम। थैंक गॉड मैंने मीडियम मंगवाया था, इन्होंने लार्ज लिखा डब्बे पे। ये मेरे को पूरा फिट आएगा। अभी मैं आपको पहन के बताऊंगा गाइस, कितनी हैवी है ना इसकी क्वालिटी, मैं आपको बता नहीं सकता गाइस। इसके ये भी बाजू बहुत बढ़िया हैं, और ये भी, ये इसके शोल्डर हैं गाइस। इसका तो मैं शुरू से फैन था गाइस। इसके नीचे सुपर बाइक होनी चाहिए, इसके अंदर भी है गाइस। ये वाटरप्रूफ होते हैं गाइस, ये वियर करना पड़ता है। इसके पीछे ये सेफ्टी लगी है, ये छाती पे होता है, और ये इसका नीचे वाला पोर्शन। तो गाइस अभी पहन के दिखाता हूँ आपको। स्केव तो गाइस कैसे, बताइए कैसी लग रही है गाइस, आप बताइए। ऑफिस से आया था, थोड़ी सी हालत ख़राब है। ये मेरा बच्चा बीमार है थोड़ा सा, इसको भी हॉस्पिटल लेके गया था, अभी आया हूँ। आप बताइए गाइस, कैसी लग रही है?
मुझे बहुत पसंद थी एक्चुअली ना, पूरी है। मैंने मीडियम साइज़ मंगाया, मीडियम आता है मेरे को, मैंने लार्ज नहीं मंगाया। शोल्डर वगैरह पूरा, एल्बो वगैरह बिल्कुल सही है। बस यहाँ से लग रहा है कि यहाँ से ना थोड़ी सी है, बट ठीक है, कंफर्टेबल है। थोड़े से डोले शोले हैं हमारे, इसलिए पूरी फिट में है। तो शूज़ आ जाएंगे, ये बढ़िया लगने लग जाएगी गाइस। तो ये मेरे को पड़ी है अप्रॉक्स 12,000 की। तो गाइस अभी शूज़ आने बाकी है, वो अप्रॉक्स 20 के पहले आ जाएंगे बोल रहे हैं। ये भी इसको आने आते 10 दिन लग गए, क्योंकि महाराष्ट्र से आना था, मेरे को भी पता था अभी इतना टाइम लग जाएगा। और थोड़ा सा वो भी करते हैं कि गाइस इतनी दूर भेजनी है, एक इंस्टॉलमेंट पे 12,000 की अगर भेज देंगे तो बाकी पैसा आएगा या नहीं आएगा, उसको उनको भी रिस्क लेके चलना पड़ता है। तो मेरे को फाइनली मिल चुके हैं गाइस। अब रह चुका अपना शूज़ पेयर, देन सुपर बाय गाइस। सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब, शेयर माय चैनल माई। कमेंट ज़रूर किया कीजिए गाइस, आपको बढ़िया लगता है, घटिया लगता है, कुछ भी लगता है तो गाइस कमेंट ज़रूर किया कीजिए। कमेंट से हमें पता चलता है क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना। तो गाइस ये बहुत बढ़िया लगी मुझे। मिलते हैं गाइस ऑन द वे।